सो गाइस, आज हम बात करने जा रहे हैं मूवी सर्टिफिकेट के बारे में। जिन सर्टिफिकेट में यू बनकर आता है वह फैमिली, फ्रेंड और आप किसी के साथ भी देख सकते हैं। एनी हाउ वो आप किसी के साथ भी देख सकते हैं। और जिस पे यू ए बनकर आता है उसे 12 साल के ऊपर बच्चों के लिए बनाया गया है। उसको अगर आपको देखना है तो पेरेंट्स की परमिशन लगती है। एंड लास्ट जिस पे ए बन के आता है वो एडल्ट्स के लिए होती है, यानी जो 18 से ऊपर हो चुके हैं उनके लिए वो बनाई गई है। अगर जानकारी अच्छी लगी हो तो लाइक, सब्सक्राइब ठोक ठोक के मारो उसके पीछे। यो।